तो स्टूडेंट्स, चलिए आज डिस्कस करते हैं एमसीक्यूज क्लास 11 सब्जेक्ट इंग्लिश मेन रीडर बुक हॉर्नबिल पोएट्री सेक्शन में से द वॉइस ऑफ द रेन आपकी पोएम है और जिसके पोएट हैं वॉल्ट विटमैन WALT वॉल्ट विटमैन WHITMAN विटमैन। इस पोएम के अंदर पोएट ने साइकिल ऑफ रेन, सर्कल ऑफ रेन, जो हमारी बुक्स ऑफ साइंस में लिखा हुआ है, जो साइंटिफिक फैक्ट के बेस पे लिखा जाता है, वर्षा चक्र का जो जिक्र आपकी विज्ञान की पुस्तकों में देखने को मिलता है, उसी तरीके से पोएट ने इस पोएम में बतलाया है। पोएट स्टार्टिंग में पूछते हैं हु आर्ट दाउ। यहां उनको बड़ा सरप्राइज फील होता है, अचंबा होता है और वो कहते हैं कि सॉफ्ट फॉलिंग शावर रिप्लाइड आंसर्ड, बिल्कुल हल्के हल्के शावर की फॉर्म में होने वाली जो फुहारों ने मुझे जवाब दिया, आई एम द पोएम ऑफ द अर्थ, मैं धरती की कविता हूं। और पोएट कहते हैं कि जो वॉइस ऑफ द रेन है, वर्षा की जो आवाज है, उसने मेरे से बात की। यहां थोड़ा सा हम बतलाना चाहेंगे आपको। यहां फर्स्ट लाइन में आया हु आर्ट दाउ, ART आर्ट, THOU दाउ। देखिए आर्ट का मतलब होता है ARE और दाउ THOU, दाउ मीन्स यू। तो इस तरीके से हु आर्ट दाउ का मतलब हुआ हु आर यू। अब आर्ट और दाउ, दीज आर आर्काइक वर्ड्स। ये वो वर्ड्स हैं जो पहले अर्लियर डेज में, या जो आप कहें ओल्डन डेज में, पहले जो पोएट्स हैं वो यूज किया करते थे। और दीज डेज दीज वर्ड्स आर नॉट यूज्ड, या आप कहें कि आजकल ये शब्द, ये वर्ड्स फैशन में नहीं है, इनको यूज नहीं किया जाता है, आर्काइक वर्ड्स हैं। देखिए जब वर्षा चक्र की बात करते हैं, ये सपोज ये लैंड है, अर्थ है, इसके ऊपर सी है। सी के लिए इस पोएम में वर्ड यूज किया गया बॉटमलेस सी, बॉटमलेस, विदाउट बॉटम आप कहें, यानी कि अनंत तक गहरा, इतना गहरा जिसकी तली ही ना हो। और स्काई के लिए वर्ड यूज किया गया है इम्पैल्पेबल स्काई, IMPALPABLE, इम्पैल्पेबल स्काई। और इम्पैल्पेबल स्काई का मतलब भी हुआ कि वो स्काई, ऐसा स्काई दैट कांट बी टच्ड, जिसको छुआ नहीं जा सकता। अब देखिए ये लैंड है, लैंड के ऊपर सी है, सनलाइट गिरती है और जो वाटर है वो गर्म हो जाता है और एवापोरेशन का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाता है, वेपोराइजेशन स्टार्ट हो जाता है। फिर ये वेपर्स जो है हल्के होने की वजह से ऊपर उठते हैं और ऊपर जब ये स्काई की तरफ जाते हैं, वहां टेम्परेचर डाउन होता है, तापमान कम होता है, तो ये एक क्लाउड की फॉर्मेशन वहां पर होती है। और ये कहते हैं कि जो रेन है ये वहां क्लाउड्स की फॉर्म में, आप कहें वेगली फॉर्म होती है, धुंधले रूप में इस बारिश का निर्माण होता है। यहां क्लाउड्स आपके स्काई में बन जाते हैं। एवोपरेशन हुआ, उसके बाद में कंडेंसेशन होता है। वाष्पीकरण के बाद में यहां लैंड और सी पर सन की हीट की वजह से वाष्पीकरण हुआ और ऊपर आसमान में कंडेंसेशन हुआ, संघनन की प्रक्रिया हुई और फिर ये जो है बारिश है, रेन है, ये वापस धरती पर आ जाती है, धरती पर आकर गिरती है। कुल मिलाकर जो ओरिजिन है आपकी रेन का, वो लैंड है, अर्थ है, सी है, और वापस फिर ये अपने लैंड पर ही जो रेन है वो आ जाती है। यहां लैंड पर आने का जो हमारी रेन है उसका कुछ मकसद होता है,
वो मकसद ये होता है, इट कम्स ऑन द अर्थ टू लेव द ड्रॉट्स, लेव मीन्स टू वॉश, धोना, ड्रॉट्स सूखा, एटमीज छोटे सूक्ष्म कण, एंड डस्ट लेयर्स धूल कणों को धोने के लिए, छोटे छोटे कणों को साफ करने के लिए, सूखे को धोने के लिए धरती पर ये रेन आती है। एंड इट कम्स बैक टू दिस अर्थ, इट कम्स बैक ऑन दिस अर्थ टू गिव ओरिजिन, टू गिव लाइफ टू इट्स ओरिजिन। आप ऐसा कह सकते हैं, इट कम्स बैक टू दिस अर्थ या ऑन दिस अर्थ टू गिव लाइफ टू इट्स ऑन ओरिजिन। धरती के अंदर बहुत सारे जो सीड्स हैं वो लेटेंट फॉर्म में रहते हैं, लेटेंट, LATENT, लेटेंट मीन्स हिडन, छुपे रहते हैं, और जब बारिश आती है तो उन बीड्स जो सीड्स हैं उनमें से प्लांट्स का ओरिजिन होता है, उनमें से पौधे निकलकर आते हैं। तो अर्थ हमें ये लेसन टीच करती है, पढ़ाती है कि कभी भी हमें डिप्रेस नहीं होना चाहिए। जहां पर कुछ नहीं था, जहां पर बीज दबे हुए थे, वहां पर भी देखिए लाइफ का ओरिजिन हो गया। लाइफ जो अर्थ है वो हमें ओरिजिन ऑफ लाइफ का लेसन टीच करती है, पढ़ाती है, समझाती है। और फिर पोएट कहते हैं कि लास्ट में, फॉर सोइंग इशूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस, आफ्टर फुलफिलमेंट वॉन्डरिंग रैक्ट और अनरैक्ट, ड्यूली विद लव रिटर्न्स। अब देखिए लास्ट की जो 2 लाइंस हैं वो ब्रैकेट में रखी गई हैं। इसका मतलब क्या है कि these two lines don't form the part of the dialogue or conversation between the poet and the voice of the rain। ये पोएट के खुद के अपने विचार हैं। वो कहते हैं सॉन्ग, ये जो उन्होंने ये जो पोयम है ये लिखी है, ये सॉन्ग है। जैसे एक सॉन्ग बर्ड, गीत गाने वाला पक्षी गीत गाता है और उसके बाद में अपने नेस्ट में, अपने घोंसले में चला जाता है, उसी तरीके से पोएट कहते हैं कि ये जो सॉन्ग है ये मेरे हार्ट और सोल में से जो निकला था वो अपने बर्थ प्लेस, अपने जहां से ये निकला, अपने जन्म स्थान की जो पूर्ति है, तृप्ति है, फुलफिलमेंट, फुलफिलमेंट, FULFILMENT, फुलफिलमेंट, कंप्लीशन, COMPLETION, कंप्लीशन, तृप्ति करने के बाद ड्यूली विद लव, बिल्कुल अच्छे तरीके से प्यार और स्नेह के साथ वापस लौट जाता है। और वापस लौट जाने में भी 2 वर्ड्स यूज किए गए हैं, रैक्ड और अनरैक्ड। रैक्ड और अनरैक्ड ये 2 वर्ड्स हैं। रैक्ड का मतलब जो फुल फॉर्म है वो है रैकेंड, और अनरैक्ड का फुल फॉर्म है अनरैकेंड। यानी कि कुछ लोग सुनते हैं और कुछ लोगों को नहीं सुनता है। बारिश जब होती है कुछ लोग नोटिस करते हैं, देखते हैं, सुनते हैं कि बारिश हो रही है, और बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिन्हें पता ही नहीं चलता कि बारिश हुई है। इस बात का क्या रेन के ऊपर, बारिश के ऊपर कोई प्रभाव पड़ता है, कोई इफेक्ट आता है? नहीं आता है। वो बारिश को होना है तो होना ही है। बारिश आती है और अपना काम करके वापस चली जाती है, वापस लौट जाती है। और इसी तरीके से ये जो साइकिल ऑफ रेन है, वर्षा चक्र है, ये चलता रहता है। इस पोएम के अंदर कुछ वर्ड्स हैं, अपोजिट वर्ड्स के पेयर्स हैं। फॉर एग्जाम्पल, विद एंड विदाउट, डे नाइट, लैंड सी, सेम अनचेंज्ड, इन आउट, रैक्ट अनरैक्ट। दोबारा एक बार बतला देते हैं। लैंड, सी, डे नाइट, सेम चेंज्ड या चेंज, रैक्ट अनरैक्ट, इन आउट, विद विदाउट। तो इस तरीके से हमने डिस्कस किया। अब एमसीक्यूज की बारी आती है। तो जो द वॉइस ऑफ द रेन है, रेन को यहां पर पोएम ऑफ द अर्थ, धरती की कविता कहकर बतलाया गया है। और रेन का जो ओरिजिन है वो लैंड और सी से होता है। Who is the poet of the poem The Voice of the Rain? Choices हैं A. Ted Hughes, B. Walt Whitman, C. John Keats, D. none। आंसर होगा Walt Whitman। The poet is speaking to whom? Poet किससे बात कर रहे हैं? A. ship, B. soft falling shower of rain,
सी बोथ, डी नन। तो आपका आंसर होगा सॉफ्ट फॉलिंग शावर ऑफ रेन। यहां पर खाली रेन भी हो सकता है, सॉफ्ट फॉलिंग शावर ऑफ रेन जैसे ये हो गया, ये भी हो सकता है, टू द पोएम ऑफ द अर्थ भी हो सकता है। तो ये चॉइसेस चेंज आपकी हो सकती है, ध्यान आपको रखना है, लर्न आपको करना है। व्हाट डज द रेन राइज फ्रॉम? जो रेन है वो कहां से उठती है, कहां से पैदा होती है? ए सैंड, बी वाटर, सी लैंड एंड सी, डी नन। मोस्ट अप्रोप्रिएट चॉइस रहेगी लैंड एंड सी। व्हाट डज रेन डू डे एंड नाइट? जो रेन है वो दिन और रात क्या करती है? गिव्स बैक लाइफ टू अर्थ, बी गिव्स डेथ, बोथ ए एंड बी, डी नन। तो गिव्स बैक लाइफ टू अर्थ, ये जो धरती से रेन पैदा होती है, ओरिजिन जो है रेन का वो अर्थ है, लैंड है, सी है, क्योंकि सी भी लैंड के ऊपर ही है। तो यहां से जन्म होने के बाद में अपना जो प्लेस ऑफ ओरिजिन है इसको जन्म प्रदान करती रहती है, बार बार जन्म देती रहती है। जो धरती के नीचे बीज लेटेंट या हिडन फॉर्म में है, वो अगर बारिश ना हो तो उसी फॉर्म में रहेंगे, वो उग नहीं पाएंगे, उनका ओरिजिन नहीं हो पाएगा। उनका ओरिजिन नहीं हो पाएगा तो आप कहेंगे कि अर्थ पे जो ओरिजिन है, वो अर्थ पे जो जन्म की जो प्रक्रिया है वो रुक जाएगी। व्हाट इज द बर्थ प्लेस ऑफ सॉन्ग? जो सॉन्ग है, सॉन्ग कहां से पैदा हुआ? हार्ट और सोल में से। किसके हार्ट और सोल में से? पोएट के हार्ट और सोल में से। ये याद रखना, जो पोएम है, इस पोएम के अंदर द वॉइस ऑफ द रेन जो आपकी पोएम है, इसके अंदर जो पोएम ऑफ द अर्थ है वो तो रेन है, लेकिन ये जो रेन है, रेन कहां से पैदा हुई? लैंड और सी से। लेकिन जो अगर सॉन्ग कहा जाए, गीत, यहां कंफ्यूज नहीं होना, सॉन्ग कहा जाए तो ये जो सॉन्ग है, जो लास्ट की 2 लाइंस में पोएट ने यूज किया है, फॉर सॉन्ग इश्यूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस आफ्टर फुलफिलमेंट, वॉन्डरिंग घूमते हुए, घूमने के बाद, रैक्ड और अनरैक्ड, ड्यूली विद लव रिटर्न्स। ये ब्रैकेट के अंदर लिखी गई लाइंस हैं। तो यहां फॉर सॉन्ग, सॉन्ग वर्ड यहां आया है, तो ये सॉन्ग क्या है? ये गीत है जो पोएट के हार्ट के अंदर, सोल के अंदर से पैदा हुआ है, निकला है। तो चॉइसेस हैं, व्हाट इज द बर्थ प्लेस ऑफ सॉन्ग? ए हार्ट और सोल, बी लैंड, सी रेन, डी नन। तो हार्ट और सोल आपका आंसर होगा। एक्सप्लेन द वर्ड्स रैक्ड एंड अनरैक्ड। रैक्ड एंड अनरैक्ड जो वर्ड्स हैं, इनका क्या मतलब है? ए सीन, बी अनसीन, सी हर्ड एंड अनहर्ड, और डी ऑल ऑफ द अबव। आपका आंसर होगा हर्ड एंड अनहर्ड। हर्ड एंड अनहर्ड। ये रैक्ड मीन्स रैकन्ड, अनरैक्ड मीन्स अनरैकन्ड। तो हर्ड एंड अनहर्ड आपका इनका मीनिंग होगा। व्हाट इज दैट डजंट चेंज? यहां मोस्ट अप्रोप्रिएट चॉइस है ये हार्ड एंड अनहर्ड, हर्ड एंड अनहर्ड। व्हाट इज दैट डजंट चेंज? किस चीज में बिल्कुल कभी भी बदलाव नहीं होता? ए कंटेंट ऑफ रेन, बी एसेंस ऑफ रेन। एसेंस ऑफ रेन का मतलब है जो स्पेशल एट्रीब्यूट है, स्पेशल क्वालिटी है रेन की उसमें, और कंटेंट यानी कि जिन तत्वों से रेन बनती है, जो एलिमेंट्स हैं उनके अंदर कंटेंट ऑफ रेन और एसेंस ऑफ रेन, बोथ ए एंड बी। ये आपका आंसर होगा, डी नन नहीं होगा। तो कंटेंट ऑफ रेन और एसेंस ऑफ रेन, इनके अंदर कभी कोई चेंज नहीं होता। दीज 2 थिंग्स डू नॉट चेंज। आपका आंसर है बोथ ए एंड बी। व्हाट इज द ओरिजिन ऑफ द रेन? रेन का ओरिजिन कहां से होता है? ए लैंड, बी सी, और सी चॉइस है बोथ ए एंड बी, डी नन। तो लैंड और सी से होता है, और जो आपकी सी चॉइस है उसके अंदर लिखा हुआ है बोथ ए एंड बी, तो इसका मतलब लैंड और सी से रेन का ओरिजिन होता है। व्हाट डज रेन डू टू ड्रॉट्स, एटमीज एंड डस्ट लेयर्स? सूखे को, सूक्ष्म कणों को और धूल की परत के साथ रेन क्या करती है? ए मूव्स देम सॉफ्टली, बी वॉशेस देम सॉफ्टली, सी बोथ ए एंड बी, डी नन। तो देखिए यहां मूव्स देम सॉफ्टली पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। लेव वर्ड यूज किया गया है, लेव। लेव मींस टू वॉश। और एक वर्ड यूज किया गया डिसेंड। डिसेंड मीन टू कम डाउन। बारिश जो है, रेन जो है, ऊपर से नीचे आती है, क्या काम करने के लिए? टू लेव द ड्रॉट्स, एटमीज एंड डस्ट लेयर्स। तो डिसेंड जो वर्ड है उसके लिए आपका जो मीनिंग है DESCEND, डिसेंड मीन्स टू कम डाउन।
तो रेन जो है अर्थ के ऊपर आती है लेव करने के लिए। पर्टिकुलर वर्ड आप लर्न करेंगे, वॉशेज देम सॉफ्टली। ड्रॉट को भी, एटोबीज को भी और डस्ट एयर को वॉश करने के लिए जो अर्थ है उसके ऊपर रेन आती है। What would happen to seeds without rain? अगर बारिश ना हो तो सीड्स का क्या होगा? A. Remain unborn. B. Latent. C. Both A and B. D. None. तो अनबोर्न भी रहेंगे और लेटेंट भी रहेंगे। बोथ ए एंड बी आपका आंसर होगा। अगर खाली लेटेंट मिलता है तो लेटेंट पे आप चॉइस करेंगे, यहां कुछ और चॉइस होती तो। लेकिन यहां पर देखिए आपको लॉजिक भी लगाना पड़ता है, तर्क भी लगाना पड़ता है। लेटेंट रहेंगे, धरती के अंदर रहेंगे, तो पोएम के अकॉर्डिंग भी ये जो सीड्स हैं, अगर रेन ना हो तो अनबोर्न रहेंगे, लेटेंट रहेंगे। लेटेंट मींस हिडन, HIDDEN। आंसर होगा बोथ ए एंड बी, रिमेन अनबोर्न और लेटेंट, बोथ ए एंड बी। What does rain do for its origin? जो बारिश है वो अपने ओरिजिन, अपने अर्थ के लिए क्या करती है, अपनी लैंड के लिए जो रेन है वो क्या करती है? ए मेक प्योर एंड ब्यूटीफुल, बी अगली, सी वर्स, डी ऑल ऑफ द अबव। तो अपनी अर्थ को, अपने लैंड को रेन प्योर भी बनाती है और ब्यूटीफुल भी बनाती है। चॉइस ए करेक्ट है, मेक प्योर एंड ब्यूटीफुल। ब्यूटीफुल की स्पेलिंग अच्छे से लर्न करना, बच्चे बहुत गड़बड़ करते हैं यहां पर। ब्यूटीफुल, BEAUTIFUL, डबल एल नहीं लगाना है। इसी तरीके से फुलफिलमेंट की स्पेलिंग है FULFILMENT। यहां भी बच्चे डबल एल यूज कर देते हैं, FULFILMENT, ये करेक्ट स्पेलिंग है फुलफिलमेंट के अंदर। What has been called the poem of the earth? Poem of the earth, धरती की कविता किसे कहा गया है? A sun, B earth, C rain, D none। सीधी सी बात है, rain is the poem of the earth. What form does the rain take in the sky? Sky के अंदर जाने के बाद में जो रेन है वो कैसा रूप ले लेती है? क्लाउड फॉर्मेशन होती है, वेगली फॉर्म्ड होती है ऊपर जाने के बाद रेन। तो वेग क्लाउड आपका करेक्ट आंसर होगा। चॉइसेस थी ए रेन, बी वेग क्लाउड, सी वाटर, डी नन। तो व्हाट फॉर्म डज द रेन टेक इन द स्काई? आपका आंसर होगा वेग क्लाउड। स्टूडेंट्स, द वॉइस ऑफ द रेन, जिसके पोएट वॉल्ट विटमैन है। हमने इस पोएम के आपको जो समरी है उसको ब्रीफ में एक्सप्लेन किया। साइकिल ऑफ रेन साइंटिफिक फैक्ट के बेस पे जो है उसको एक्सप्लेन किया, और पोएम में जो साइकिल ऑफ रेन बतलाया गया है उनमें सिमिलरिटी ये समझाने की कोशिश की। डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग्स डिस्कस किए हैं, साथ में MCQs डिस्कस किए हैं। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आए होंगे। लेकिन अभी भी आपके मन में कोई डाउट्स हैं, कमेंट बॉक्स में आप अपने आइडियाज और अपने क्वेश्चंस डाल सकते हैं, पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपकी नेक्स्ट पोएम के MCQs के साथ फिर करेंगे मुलाकात। थैंक्स, हैव अ नाइस डे।